दोस्तों मध्य प्रदेश में 6 मासूम बच्चों की मौत सिर्फ एक कफ सिरप की वजह से हो गई, क्योंकि कुछ दिन पहले मध्य प्रदेश के 6 मासूम बच्चों को किडनी फेल होने की वजह से मौत हो गई और उसका कारण था केवल एक कफ सिरप जो उनके माँ बाप ने उन्हें पिलाई थी। और यदि आप भी अपने घर के बच्चों को कफ सिरप पिलाते हो तो मेरी बात ध्यान से सुनो। दोस्तों हर माँ बाप एक ही गलती करते हैं, सिरप की एक्सपायरी डेट देखकर अपने बच्चों को दवा पिलाते हैं। अब आप कहोगे सिरप की एक्सपायरी डेट चेक करना तो सही है, लेकिन असली बात यह है कि जब सिरप का ढक्कन खुलने के बाद केवल 1 महीने तक ही सेफ होता है, उसके बाद उसमें फंगस, बैक्टीरिया या केमिकल ब्रेक डाउन जैसे चांस बढ़ जाते हैं जो ये बच्चे के लीवर और किडनी पर डायरेक्ट असर डाल सकते हैं, भले उसकी एक्सपायरी डेट कितनी भी दूर हो। ये बात हर माँ बाप को पता होनी चाहिए। अगर आपको ये जानकारी जरूर लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और ये वीडियो हर माँ बाप के साथ शेयर करें।